छोटे छोटे बच्चे हैं, माँ बाप बड़ा परेशान है, एंटीबायोटिक दे रहे हैं, पंप दे रहे हैं, नेबुलाइजर दे रहे हैं, ले लेके अस्पताल भागते हैं। उन बच्चों को आप क्या कर सकते हो, एक पान का पत्ता लिया, उसमें एरंड का तेल लगाया, पत्ते को तवे पे ऐसे सेक लिया, जैसे हम कच्ची पक्की रोटी सेकते हैं ना, सेका, बच्चे की छाती पे बांधना है और कपड़े से बांध दो और रात को उसे सुला दो। सुबह तक बच्चे में इतना आराम मिलेगा और उसकी छाती में जो बलगम जमी है 4-5 दिन में आपको लगेगा कि बिना दवा के भी वो अंदर से खुरेद के बच्चा खुद निकाल रहा है। तो जब बलगम जमी हुई चिपकी हुई निकल जाएगी तो उसे खुद से आराम मिलेगा और उसे बार बार जो सांस लेने में दिक्कत हो रही है वो नहीं आएगी।